इंद्र भाई टोटल कितने अपने फार्म पे एनिमल है? सब छोटे छोटे बड़े मिला के 20 है सब। 20। और कितना टाइम हो गया अपने यहाँ घोड़े? ऐसे घोड़े तो मेरे को फार्म करे हुए तो समझो 4-4.5 साल हो गए जी। लेकिन मैंने घोड़े तो 14 साल से घोड़े रख रहा हूँ। और क्या सपना था, पूरा हुआ? क्या सोचा था? अरे सब सपने में तो ऐसा पूछो मत ही। जी। जो नहीं सोचा था कुदरत ने वो भी कर दिया। सोचा नहीं था इतना। अच्छा। घोड़े का या फार्म का या जमीन जायदाद का मालिक ने ये ऐसे बोल सकते हैं कि घोड़े आने के बाद हुआ या घोड़ों से हुआ है? मेरे पास इतनी तरक्की तो साहब घोड़ी जो रखी थी पहली, हाँ जी, उसी के आने के बाद ही इतना सब कुछ हुआ है। बिल्कुल जी। पहले मैं इतना नॉर्मल आदमी था साहब, ऐसा नहीं था। जी।